हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप सिर्फ एक टेक्स्ट प्रॉम्प्ट लिखकर अपना यूनिक साउंड अपनी मर्जी के मुताबिक बना सकते हैं। तो बस इस एआई वेबसाइट को ओपन करें। जैसे ही ये वेबसाइट ओपन होगी, सबसे पहले लॉगिन करें। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपको एक टेक्स्ट बॉक्स नज़र आएगा। उसमें आप इसको इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। इंस्ट्रक्शंस क्या देनी है कि आपको कौन सा साउंड इफेक्ट चाहिए, आप इसमें लिख सकते हैं। जैसे कि अभी मुझे एक डॉग का चाहिए था, तो मैंने लिखा है जनरेट मी साउंड ऑफ डॉग बार्किंग इन मिडनाइट। टेक्स्ट बॉक्स के नीचे आपको ड्यूरेशन का एक कॉलम नज़र आ रहा होगा। इसमें आप लेंथ सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कितनी लेंथ का साउंड इफेक्ट चाहिए। जैसे कि मुझे अभी 3 सेकंड्स का चाहिए था, तो मैंने 3 सेकंड्स को सिलेक्ट किया है। उसके बाद आपने सिंपल जनरेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप जनरेट पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ टाइम लेगा। ये ऑरेंज बार कंप्लीट होने तक आपको वेट करना पड़ेगा। थोड़ा टाइम टेकिंग है। कुछ टाइम के बाद आपको ये डिफरेंट किस्म के साउंड इफेक्ट्स जनरेट करके दे देगा। अब ये आप ट्राई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, जो आपको बेटर लगे वो आपने अपने कंटेंट में यूज़ करना है। इधर से आप प्ले करके सुन भी सकते हैं कि कौन सा साउंड आपके लिए बेटर रहेगा। 3 डॉट्स पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। मुझे MP3 चाहिए था, इस वजह से मैंने MP3 में डाउनलोड किया। क्या कमाल का फीचर है ना। तो अभी इस एआई वेबसाइट को चेक करें और अपनी एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल तक ले जाए।